हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त विप्लव, आप देख रहे हैं अभी विप्लव टेक्नोलॉजी चैनल। ठीक है, आज का वीडियो में जो भी एंड्रॉइड यूजर है, सभी एंड्रॉइड यूजर के लिए आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले है, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए आज बहुत एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आ चुका हूँ। देखिए, बहुत टाइम क्या होता है, हम लोग का गलती से नहीं तो हम लोग का मोबाइल के टेक्निकल गलती से हम लोग का मोबाइल पे बहुत सारा प्रॉब्लम हो जाते हैं। जैसे कि बहुत टाइम हम लोग क्या देखते हैं, हम लोग का मोबाइल के ऊपर हम लोग का एयरफोन के सिग्नल देखने को मिलते हैं। वो सिग्नल कब आते हैं, जब हम लोग का मोबाइल में हम लोग एयरफोन प्लग करते हैं तब हम लोग के सिग्नल आ जाते हैं। और बहुत टाइम हम लोग क्या देखने को मिलते हैं, हम लोग को एयरफोन खुलने के बाद भी वो सिग्नल हम लोग को देखने को मिलते हैं। और उसके बाद जैसे क्या होता है, हम लोग का मोबाइल में कोई भी गाना हम लोग को सुन नहीं पाता बिना एयरफोन से। मैं आप लोग को इस वीडियो में दिखाऊंगा इस प्रॉब्लम को कैसे आप खुद सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, इस प्रॉब्लम को आप लोग कुछ टाइम के लिए सॉल्व कर सकते हो, उसके बाद आप उसको रिपेयर करना पड़ेगा। कुछ टाइम के लिए प्रॉब्लम कैसे आप खुद सॉल्व कर सकते हो, वो आपकी इस वीडियो में बहुत ही इजी तरीके से और स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाली हूँ। इसलिए वीडियो होने वाले आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग। इसलिए आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखिए, और अंत तक देखने के बाद आपको थोड़ी सी यूजफुल और एनर्जेटिक लगे तो वीडियो को प्लीज एक लाइक कर देना। क्योंकि देखिए, आप लोग एक लाइक करने से हम सभी यूट्यूबर को बहुत मोटिवेट मिलते हैं आप लोग के लिए बहुत जल्दी इंटरेस्टिंग वीडियो लाने के लिए। इसलिए आप लोग सभी यूट्यूबर की वीडियो को लाइक करते रहना, और आप लोग मेरा चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करके जो घंटा वाला आइकन है उसको भी दबा देना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे इंटरेस्टिंग न्यूज हमेशा लाता रहता हूँ। आप चाहे तो मेरा इंस्टाग्राम आईडी को भी फॉलो कर लीजिए, क्योंकि मैं अब इंस्टाग्राम आईडी पे भी एक्टिव रहता हूँ। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। हेलो व्यूअर्स, देखिए आपका मोबाइल पे भी ये बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है जो कि मेरा मोबाइल पे हुआ है। आप लोग मेरा मोबाइल के ऊपर देख लीजिए, जो कि आपको एयरफोन का सिग्नल देखने को मिलेगा। एयरफोन का सिग्नल कब आते हैं, जब हम लोग का मोबाइल पे एयरफोन का कनेक्ट करते हैं तब हम लोग का मोबाइल पे ये वाला सिग्नल आता है। और आप लोग देखिए, मेरा मोबाइल पे कोई भी एयरफोन कनेक्ट नहीं है, फिर भी मेरा मोबाइल पे ये वाला सिग्नल आया हुआ है। और ये आने के बाद क्या होगा, आप लोग कोई भी सॉन्ग को प्ले करने के बाद आप लोग को सुनाई नहीं देगा। आप लोग सिर्फ एयरफोन का कनेक्ट करने के बाद आप लोग को गाने को आप लोग सुन सकते हैं। और अभी भी आप लोग को दिखाता है प्रॉब्लम कैसे आप लोग खुद सॉल्व कर सकते हो। इसलिए सबसे पहले आपका मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिए, और प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आप लोग एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। ठीक है, इस एप्लीकेशन का नाम क्या है, इस एप्लीकेशन का नाम है डिजेबल हेडफोन। इसका लोगो को देख लीजिए। ठीक है, इसका लोगो देखने में ऐसा आएगा। इस एप्लीकेशन का सबसे पहले आपका मोबाइल पर डाउनलोड कर लीजिए। मैंने इसको पहले इंस्टॉल करके रख दिया था, आप लोग सबसे पहले इसको डाउनलोड कर लीजिए। अभी मैं आप लोग को दिखाता कोई भी सॉन्ग को प्ले करके दिखा देता हूँ। ठीक है, ये सॉन्ग को प्ले कर देता हूँ। अभी इसको साउंड को भी हाई कर लेता हूँ। देखिए, इसका साउंड भी हाई है, फिर भी देखिए कोई भी सॉन्ग इसमें सुनाई नहीं दे रहे हैं। अभी मैं आप लोग को दिखाता हूँ। पहले आप लोग उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, और डाउनलोड करने के बाद ओपन कर लीजिए। मैं भी इसको सिंपली से ओपन कर लेता हूँ, और ओपन करने के बाद देखिए इसका इंटरफेस आप लोग को सामने ऐसा देखने में आएगा, जिसमें देखा होगा डिजेबल हेडफोन। ठीक है, इसका इंटरफेस आपको देखने का मिल जाएगा, जो कि डिजेबल हेडफोन। इसके बाद उसका परमिशन आएगा तो परमिशन को अलाउ कर दीजिए, और अलाउ करने के बाद देखिए इसमें आपको बहुत सारा सेटिंग देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपको देखने को मिल जाएगा ब्लूटूथ, माइक्रोफोन, लाउड स्पीकर और बूस्टर। देखिए, आपको कोई भी सॉन्ग को प्ले करके आपको लाउड स्पीकर से सुनने के लिए लाउड स्पीकर को प्रेस कर दीजिए, और इसको प्रेस करने के बाद देखिए इसमें आपको दो सेटिंग देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपको लाउड स्पीकर मिल जाएगा, और उसके बगल में आपको हेडफोन देखने को मिल जाएगा। आपको कोई भी सॉन्ग को आपको लाउड स्पीकर से सुनने के लिए इस लाउड स्पीकर को प्रेस कर दीजिए, और लाउड स्पीकर को प्रेस करने के बाद अभी कोई भी सॉन्ग को प्ले करके देखिए। मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। ठीक है, इस सॉन्ग को प्ले करके आप लोग को दिखा देता हूँ। ये देखिए, अभी इसका सॉन्ग आप लोग को सुनाई दे रहे हैं। इसी तरह से आप लोग क्या कर सकते हैं, आपका मोबाइल पर कोई भी एयरफोन का सिग्नल आया होता है, इसी तरह इसको रिपेयर कर सकते हो। मान लीजिए आपका मोबाइल आपको स्विच ऑफ हो गया, तो इसको स्विच ऑफ करके इसको ऑन करना पड़ेगा। स्विच ऑफ हो गया तो पहले इसको ऑन कर लीजिए। ऑन करने के बाद आपको लाउड स्पीकर से सुनने के लिए लाउड स्पीकर को प्रेस कर दीजिए, और आपको हेडफोन से सुनने के लिए हेडफोन को प्रेस कर दीजिए। ये वीडियो सभी मोबाइल यूजर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैं उन लोगों के लिए आज वीडियो लेके आया हूँ। आई होप आप लोगों को मेरा ये वीडियो देखने के बाद आपको थोड़ी सी यूजफुल और एनर्जेटिक लगे तो वीडियो को प्लीज एक लाइक कर देना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे इंटरेस्टिंग न्यूज हमेशा लाता रहता हूँ। आप चाहे तो मेरा इंस्टाग्राम आईडी को भी फॉलो कर लीजिए, क्योंकि मैं अभी इंस्टाग्राम आईडी पे भी एक्टिव रहता हूँ। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।